तेज करो यार, बहुत धीमा है चल रहा है। मैं झूले से बाहर निकल रहा हूँ। झुकना पड़ रहा है, नीचे आ रहा हूँ। ये देखो स्नो कैप्ड माउंटेन धर्मशाला के, और ये हमारे बच्चे वार मेमोरियल में झूलों का आनंद लेते हुए। और ये धर्मशाला बहुत ही खूबसूरत धर्मशाला हिल स्टेशन और एक बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा शहर, जहाँ पे वर्ल्ड का सबसे ऊंचा इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम भी मौजूद है।